ऐसी बिल्ली थी, हम लोगों को क्या नाम है, बिल्कुल उसने बैठने के लिए छोड़ा। मैंने एक दो दफा फायर भी करे उसके ऊपर बिल्ली पर। हाँ, उसने मुझे इतना तंग किया ना, रात भर बैठने नहीं देती थी। बिल्ली इतनी बिल्ली थी कि दिमाग क्या, और ऐसी आवाजें निकालती थी कि अब बिल्ली तो होती है मगर एक दो पत्थर मार दे फिर वो नजर आती। मैंने एक दो फायर भी किया उसके ऊपर, डरा के दिमाग खा जाए, सारी रात दिमाग खाती थी। ऐसी आवाजें निकालती थी कि मतलब खौफ खा जाए, बताइए है क्या चीज। यहाँ पर ऐसे ना, ऐसे जैसे लगता है जैसे कोई ऊंची चीज ऐसे उड़ जाती है ऐसे ऊपर। यहाँ पर हम फायर कर देते हैं ना, हमने समझा बंदा आदमी है, कोई आया हुआ है। अब वाई फायर का तो ऐसा ना जैसे कोई चीज ऊपर चली जाती है। ये देखा है आपने आंखों से? जी, अपनी आंखों से देखा। 30 बंदे थे, अगर आप कहें तो मैं भी कॉल करके आपको बता सकता हूँ। मैनेजर से आप रब्ता कर सकते हैं कि यहाँ पर कितने बंदे थे, अब कितने रह रहे हैं। मैं आपकी बात पे पूरा भरोसा है जी। और अगर फिर भी मैं आपको चैलेंज करता हूँ, अगर आप नहीं मानते ना ये चीज, मैं आपको चैलेंज करता हूँ, आज रात आप यहाँ रह लें। अल्लाह अकबर। चलो ये जगह भारी हो रही है। ये देखे ना, रोंगटे देखे साधु, हालांकि कुछ भी नहीं हुआ अभी, अंदर गए नहीं, ये खुद ब खुद हो रहा है। दिन में टॉर्च की जरूरत पड़ेगी। अल्लाह, मुझे याद है कबूतर। हाँ, मुझे याद है यहाँ पे ना बहुत ज्यादा दीमक थी। और इस रात जगह जरूरी नहीं आपको रात को ही अपना असर दिखाए, दिन में भी आप आओगे ना, शाम में भी आप आओगे, आपको लगेगा मैं कहीं और आ गया हूँ। कोशिश कीजिएगा महसूस करने की जगह को। आए, बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। 5 साल से ज्यादा अर्सा बिल्कुल करीब आ मुझे तो समझ नहीं आ रहा, मैं देखूंगा। हाँ, जैसे सही, बिल्कुल सही बोल रहा है कामरान। आंखें जलना शुरू हो गई। मतलब उस वक्त यार ये भारी हुए थे, पुतलियां कहते हैं इसको। हाँ, इसको क्या कहते हैं? भवों के बीच में ये जगह। यही कंडीशन है, यही कंडीशन है। ऐसा लग रहा है जोर आ गया, वो चीज आ गई है इसके ऊपर। आपको मैंने वो जगह दिखाई, साइड देखिए, सिर्फ गोबर है, सिर्फ गोबर है ना। सामने आपको दिखाया, आप रास्ता दिखाया, ये जगह है। ये दीमक बता रही है, इतनी जल्दी नहीं लगती ये जाले। यार हम इससे पुरानी जगहों पे गए हैं, वहाँ हमारे साथ ऐसा नहीं हुआ जैसे यहाँ हो। यहाँ गेट से घुसते हैं और अभी तो मगरिब भी नहीं दी जाती जी। क्या बनाया, ये क्या है?
कैसे कमरे हैं? तो मच्छरों का तो अंबार है दादा, ही हो तो बगैर मास्क के हम कैसे चलेंगे? हिलते हुए हैं बस। ये दीमक ने दिखा दी। कभी इतनी जल्दी नहीं हुई हमें किसी जगह से निकलने की। पता नहीं आपको शायद फेस एक्सप्रेशन बता रहे हो ना बता रहे हो, अजीब ही हाल हुआ जैसे 2 रातों से सोए नहीं है। थकावट की ठीक है। शायद साबित भी कल आएंगे। ये सारे मास्क हैं। इतने मास्क क्यों हैं यहाँ पे? चल चुका दो। बदबू बता दी है यार। ये जगह दिखाइएगा जरा। अल्लाह, तंदूर है, तंदूर भट्टी। हालांकि ओपन ये पर चेक कर रहे हैं जगह जगह। यार ये इतने मास्क। अच्छा ये पता कौन से मास्क हैं? सर्जिकल बालों में जो लगाते हैं है ना कमल? अक्सर बेकरीज वगैरह में आप देखते हो बालों में लगाए होते हैं, रेस्टोरेंट्स में भी। ऊपर काफी चीजें हैं भाई। ऐसे तो फैक्ट्री कराने की कोशिश की उसके बाद हो सकता है कि वो टिक्कियाँ टाइप। यार एक बात बताएं जी, ये पैक है पूरा, छोड़ा हुआ है। वो देखिए पूरा पैक है, टिश्यू का रोल है, ठीक है? ये पैक है पूरे, उनको ऐसे क्यों छोड़ा हुआ है? ये दीवार चेक करें भाई आगे। चल भाई आग लगी है ऊपर। रामनाथ भाई जी भाई, ये ऊपर आग लगी है यार। ये मच्छर भागा बहुत मच्छर बहुत। यार ये वॉशरूम है। वॉशरूम के ऊपर दीवारों में आग क्यों है? एक ही जगह है यहीं पे वॉशरूम। ये यहाँ तक है, ये तो अंदर दीवारों अंदर भी है। करें छत पर दीवारों पे आग कैसे? बिल्कुल भाई, यहाँ आग कैसे? ये देखिए यहाँ से यहाँ तक है बस। कैसे? क्या हर शूट पे मास्क पहनेंगे क्या हम?